हेलो दोस्तों, नमस्कार, प्रणाम। आप सब कैसे हो? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने अपने कामों में व्यस्त होंगे। तो मैं बहुत दिन बाद वीडियो डाल रही हूँ, आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिएगा। मेरा मोबाइल का कैमरा फूट गया, इसी वजह से मैं वीडियो नहीं डाल पाती हूँ फेस टू फेस। बैक कैमरा ठीक है तो उसी से फ़ोटो ले करके वीडियो डालती हूँ। प्लीज़ आप लोग मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। ठीक है, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।